वर्ड्स एंड टेंस। फर्स्ट इज स्टॉल। स्टॉल मीन्स चुराना। द डॉग स्टॉल अ पीस ऑफ मीट। कुत्ते ने गोश्त का एक टुकड़ा चुराया। शाउटेड। शाउटेड मीन्स चिल्लाना। ही शाउटेड एट मी। वो मुझ पर चिल्लाता है। फ्लू। फ्लू मीन्स होता है उड़ना। द बर्ड फ्लू अवे। परिंदा उड़ गया। एट होता है खाना। ही एट एन एप्पल। वो एक एप्पल खाता है। विंग्स। विंग्स होता है पर। बर्ड हैव टू विंग्स। परिंदों के दो पर होते हैं। क्वेश्चन आंसर इज दैट फर्स्ट क्वेश्चन इज हु यूज्ड टू लिव इन अ चेरी ट्री। चेरी के दरख्त में कौन रहता था? अ वाइट बर्ड यूज्ड टू लिव इन अ चेरी ट्री। एक सफ़ेद परिंदा चेरी के दरख्त में रहता था। सेकेंड क्वेश्चन इज दैट व्हाट वाज अ मदर वाज गोइंग टू मेक। माँ क्या बनाने के लिए जा रही थी? मदर वाज गोइंग टू बेक द केक। मदर ने एक चेरी का केक बनाना था। व्हाट डिड द बर्ड ईट। बर्ड ने क्या खाया था? द बर्ड ईट चेरी। बर्ड ने चेरीज खा ली थी। क्वेश्चन नंबर 4 इज दैट व्हाई डिड द बर्ड एंड द बॉय स्माइल। कि परिंदा और लड़का क्यों मुस्कुराए थे? बिकॉज लूजिंग द केक गोट देम फ्रेंड। क्योंकि परिंदे ने जब केक खा लिया था, केक के खोने से उसको एक अच्छा दोस्त मिल गया था।